हे गाइस, स्वागत है आप सबका एक और नए फ्रेश वीडियो में। अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर बनना चाहते हैं तो आपने कभी ना कभी ये सारे साउंड्स तो सुने ही होंगे। जी हाँ, ये सारे साउंड्स आपके वीडियोस को और भी एंगेजिंग और अट्रैक्टिव बना देता है, जिससे आपके व्यूअर्स का इंप्रेशन आपके वीडियो की तरफ बना रहता है। तो आज मैं फिर से आपको सिर्फ एक या दो नहीं बल्कि इन साउंड्स का भंडार देने वाला हूँ, जिससे आप अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट्स ले सकते हैं। ये सारे साउंड्स लेने के लिए आपको ज्यादा भागादौड़ी करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये सब आपको यूट्यूब पे ही मिल जाएगा। जी हाँ, आप इन साउंड्स को यूट्यूब से बड़े आराम से ले सकते हैं। और कॉपीराइट की चिंता मत कीजिए, क्योंकि ये सारे साउंड्स के ऊपर कॉपीराइट नहीं आता, ये नॉन कॉपीराइटेड साउंड्स है। सो विदाउट एनी फर्दर डिले आज का कार्यक्रम शुरू करते हैं। तो हमारा जो पहला साउंड इफेक्ट है वो है वुश। इसको लेने के लिए आपको YouTube के सर्च बार पे टाइप करना है वुश साउंड इफेक्ट एंड आपके सामने ढेरों साउंड्स आ जाएंगे। आप इनको एक एक करके सुन सकते हैं और जो भी आपको अच्छा लगता है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको दिखाने के लिए मैं इस साउंड को सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड इसका जो लिंक है उसको कॉपी कर लेता हूँ। अब मुझे जाना होगा क्रोम ब्राउजर पे एंड वहां पे जाके टाइप करना होगा YT MP3 कन्वर्टर एंड जो पहला वेबसाइट आएगा उसको ओपन कर लेना है एंड यहाँ पे आपने जो अभी लिंक को कॉपी किया था यूट्यूब से उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको कन्वर्ट पे क्लिक कर देना है। देन ये वेबसाइट अपना काम शुरू कर देगा, प्रोसेसिंग चलेगा एंड कुछ ही सेकंड के अंदर आपका वीडियो MP3 में कन्वर्ट होके आ जाएगा एंड आप बस यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिए एंड आपका ऑडियो डाउनलोड हो जाएगा। आप इस सेम प्रोसेस के थ्रू सारे साउंड इफेक्ट्स ले सकते हैं। तो मैं एक एक करके नहीं दिखा रहा, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और मुझे आपके कीमती समय को वेस्ट नहीं करना। तो मैं आपको अभी सारे साउंड इफेक्ट्स के नाम बता दूंगा एंड आप इसी प्रोसेस के सहारे उन सब को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए साउंड इफेक्ट्स को देख लेते हैं। Yeah, boy. Oh no! Oh no! तो मैंने जितने भी साउंड इफेक्ट्स बताया है अभी, उनको आप बिना कोई दिक्कत के यूट्यूब से बड़े आराम से ले सकते हो। लेकिन अगर आपको और भी साउंड इफेक्ट्स चाहिए तो कमेंट कर देना, मैं पार्ट 2 भी बना दूंगा, जिसमें मैं अलग अलग वेबसाइट्स के बारे में भी बात करूंगा, जहां से आपको हजारों SFX मिल जाएंगे। तो देखो यार, अगर मैंने तुम्हें इस वीडियो से संतुष्ट किया है तो तुम भी मुझे संतुष्ट कर दो। सब्सक्राइब करो यार, तभी तो तुम्हारा हेल्प कर पाऊंगा। और वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो एक लाइक भी कर देना, बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।